morning students. So in yesterday's period we have learned about some topics that let me revise in a short. So which topic we have completed? That finding out what happened, what can we know about the past, where do people live, okay, so why do people travel nowadays. These points we covered in a video as well as in a live lecture. So in the same lesson there are some next point that I'm going to explain you today. So what is the next point? So names of the land. In that we are going to see the names of the lands. In that there are two of the words we often use for our country. Okay, you can see our country. This is our India. Okay, this is the map of India, and for this country we use two words. One is India and second is Bharat. Is that clear? So why we use India and Bharat? Let me explain. So the word India comes from the Indus called Sindhu in Sanskrit. So have you heard about Sindhu Sanskriti? Aapne kabhi suna hai Sindhu Sanskriti hai, aisa hai waisa hai. Okay, so Sindhu ke upar se uska naam Indus aisa pada. Iranians and Greek came through northwest about 2500 years ago and were familiar with the Indus, called it the Indos or the Indos. So here you have to see in the map ki north, what they say, north, north hamesha upar ki taraf hi hota hai, as I told you yesterday also. So सिंधु संस्कृति, सिंधु में ग्रीक से और ईरानियंस जब यहाँ पे आए तो उनको इंडस, सिंधु बोलना थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता था, तो वो इंडस और हिंदुस बोलते थे. वाई? बिकॉज देयर प्रोनाउंसिएशन इज डिफरेंट. सो इंडस का हिंदुस ऐसे बोलते बोलते इंडिया हो गया. ठीक है. सो the Indus or the Indos, land of the east of the river, was called India. Understood? Why we said India? Indos ka India ho gaya. Indos, Indos kar diya. And about Bharat now. So the name Bharat is mentioned in the Rig Veda around 3500 years ago. Hamare jo Rig Veda hai, okay, Veda se, usme already ye naam mention hi hai, Bharat. Okay. It is used for the group of people who live in the northwest. जो नॉर्थ वेस्ट में यहाँ पे रहते हैं, जो लोग नॉर्थ में रहते हैं उनको इनको इंडियंस भारतीय बोलते हैं. ठीक है, अंडरस्टूड. नाउ नेक्स्ट पार्ट. ओके, लिटरेरी सोर्सेस मीन्स हाउ दे लर्न टू राइट, दैट वी आर गोइंग टू सी. फाइंडिंग आउट द पास्ट. Understood? In that, manuscripts. What is meant by manuscript? Let us see. Manuscript. Literary sources are written records. Before the invention of paper, people used to write on the bark of which tree or palm leaves which grow in the Himalayas. Manuscript is comes from the Latin word manu, which means the meaning is hand. Manuscript ka matlab hai hastalikhit. हैंड रिटन. ओके, तो पहले पेपर का तो इन्वेंशन नहीं हुआ था. सो व्हाट दे यूज, इधर दे यूज अ पाम लीफ और अ बार्क ऑफ ब्रिज. यहाँ पे आप देख सकते हैं एक पेड़ का जलापन, मतलब की झाड़ा की साल निकता काढ़ाई अंडर साल वरती से. ओके, एंड सेकेंड इज पाम लीव्स. पाम लीव्स जे हिमालय मध्ये मिळतात, आय डोंट फील की हिमालय मध्येच मिळतात, वी कॅन गेट एनी वेदर पाम लीव्स. ऑन दॅट दे आर राइटिंग. मेनू का मतलब है हैंड, हैंड रिटन. सो इट सेड दॅट मॅन्युस्क्रिप्ट. अंडरस्टूड? यू कॅन सी दिस मॅन्युस्क्रिप्ट ऑन द पीपीटी. सो हाउ दे विल राइट, यू कॅन सी. अंडरस्टूड? नाउ नेक्स्ट पार्ट इज, are these manuscripts still there? What do you think? Are the manuscripts still it is there? Yes.
Some are there. Many manuscripts were eaten away by insects. क्या हुआ था कि बहुत सारे manuscript होंगे, उसमें से कुछ insects ने खाए. आप बोलेंगे बहुत अच्छा होगा, insects ने खाए नहीं तो और history पढ़नी पड़ती है ना. तो many manuscripts were eaten by insects. Some were destroyed, but many preserved in a temple and monasteries. इसका मतलब है कि हाँ, कुछ manuscripts insects ने खाए थे, कुछ destroyed हो गए थे, पर टेम्पल में और हम कह सकते हैं कि मठ समाधि जेवा कहते थे ना, समाधि ची ठिकाण सकते ने मठ ज्याला म्हणतात मराठी मध्ये, तिथे चांगल्या कंडिशन मध्ये ठेवलेले मॅन्युस्क्रिप्ट स्टील इज देअर. त्याच्याच आधारे आपण आपला हिस्ट्री चा अभ्यास करतो. मॅन्युस्क्रिप्ट वेर रिटन ऑन अ व्हरायटी ऑफ सब्जेक्ट. सो मॅन्युस्क्रिप्ट का इस्तेमाल क्यों करते थे, अब देखेंगे. रिलीजियस बिलीफ एंड प्रैक्टिस. रिलीजियस बिलीफ एंड प्रैक्टिसेस, धर्मात जेवढे ग्रंथ लिहिलेले आहेत किंवा प्रत्येक डिफरंट डिफरंट ग्रंथामध्ये ते लिहिलेले आहेत ते फॉलो करतात. आणि द लाईफ ऑफ किंग्स, जो राजा आहे थे उनकी लाईफस्टाईल कैसे थी, उन्होंने जितने भी जंग जीते वो भी लिख के रखते थे राजा. देन मेडिसिन एंड साइंस. मेडिसिन एंड साइंस उस जमाने के जो आयुर्वेदिक का इस्तेमाल करके जो हमें मेडिटेशन मीन्स मेडिसिन देते थे उसको भी लिख के रखते थे. देन एपिक्स पोएम्स एंड प्लेस. एपिक्स मीन्स महाकाव्य, रामायण महाभारत इज अ महाकाव्य त्याच्यामध्ये येतात. एंड पोएम्स एंड प्लेस दॅट ऑल्सो दे वेर रायटिंग ऑन अ मॅन्युस्क्रिप्ट. अंडरस्टूड. मेनी ऑफ दीज रिटन इन अ संस्कृत, अदर वेर इन द प्राकृत. प्राकृत एंड संस्कृत देर आर टू लैंग्वेजेस. लैंग्वेजेस यूज बाय ऑर्डिनरी पीपल. दैट टाइम देर वेर टू टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस, संस्कृत एंड प्राकृत. ओके, द लैंग्वेजेस वेर यूज बाय द ऑर्डिनरी पीपल एंड द तमिल. ओके, नेक्स्ट पॉइंट इज अनदर सोर्सेस ऑफ हिस्ट्री आर इंस्क्रिप्शन्स. व्हाट इज मीन बाय इंस्क्रिप्शन्स, यू कैन सी इंस्क्रिप्शन म्हणजेच inscriptions are records engraved mostly on a rock, stone, pillar, wall and metal slab. वो जमाने के राजा जो थे उनकी हिस्ट्री पहले तो मैन्युस्क्रिप्ट पे लिखी जाती थी, तो उनको ऐसा लगा कि वो टिक नहीं पाते, बहुत ज्यादा दिन तक टिक नहीं पाते. देन वॉट दे स्टार्टेड राइटिंग ऑन अ स्टोन और ऑन अ मेटल ऑन अ रॉक. अंडरस्टूड. इस पे लिखा हुआ कभी नष्ट नहीं होता था, इस पे लिखा हुआ वैसे के वैसे रहता था, रह जाता था. सो दे स्टार्टेड राइटिंग ऑन अ वॉल, दिस मेटल स्लैब, रॉक और स्टोन पिलर. अंडरस्टूड. इन दैट व्हाई दे आर राइटिंग हियर ऑर्डर्स ऑफ किंग्स. किंग की ऑर्डर थी कि ऐसे लिखो तो वो ऐसे लिखो किंग के कहने पर. देन लाइफ ऑफ पीपल, किंग क्वींस एंड अदर्स. किंग क्वीन की लाइफ स्टाइल जो रहती थी वो ऐसे पत्थरों पे लिख के रहती थी. द रिकॉर्ड्स ऑफ विक्ट्रीज इन बैटल, जस्ट आई टोल्ड कि युद्ध के बाद, जंग होने के बाद उनकी विजय गाथा वो भी वो स्टोन के ऊपर लिखवा कर देते थे. अंडरस्टूड. व्हाट वाज द एडवांटेजेस ऑफ राइटिंग ऑन द हैंड सर्फेस, हार्ड सर्फेस. दिस इज कॉल्ड अ हार्ड सर्फेस ऑन अ स्टोन, वॉट एवर देर आर राइटिंग हियर. So, next part we will see. An old inscription date of about 2,250 years ago and was found in Kandahar, present day in Afghanistan. Here again, I am going to show you the map. Here you can see the Afghanistan. Tab ka Kandahar, abhi ka Afghanistan. ठीक है? It was inscribed in on the orders of the ruler named Ashoka. Ashoka की सीरियल आपने कभी देखी है? Ashoka के सीरियल में हमने वो टाइम पीरियड हमको दिखाया गया है एज अ सीरियल. ठीक है? तो वॉट आई सेड, कंधार वो टाइम का प्रेजेंट
दे इज अफगानिस्तान। आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे अफगानिस्तान, यहाँ पे ऐसे शिलालेख, उसको हिंदी में मराठी में शिलालेख बोलते हैं, म्हणजे दगडावरती लिहिला गेलेला। Then this inscriptions was inscribed in the two different scripts and languages. One is, here you can see the top part is in Greek and the bottom part below it was written in Aramaic. Okay, there are two parts in your textbook as well. Here you can see, ये ऊपर वाला part है वो Greek language में है और नीचे वाला part जो है वो Aramaic language में है. Understood? Next, there were many other things that were read and used in the past means to study history. So apart from this manuscript and inscriptions, there are some other things with the help of that things we are learning history. Okay, that things also help us to study about the history. What was that things? So remains of buildings made of stone and bricks, well, paintings and sculptures, they explore and exhibit. का मतलब है कि जमीन में खोदना और उसके अंदर से जो historical things मिलते हैं उसके ऊपर study करना, ठीक है? The deep under the surface of the earth to find tools, weapons, pots, pans, ornaments and coins. Here you can see there are some coins जो पहले जमाने के राजा थे वो खुद के मुद्राएं बनाते थे, अभी हम उसको कॉइन बोलते हैं, उस जमाने में उसको मुद्रा बोलते थे। मीन्स पैसे, अभी हमारे पास नोट है, रुपीज है, वो जमाने में सोने के, चांदी के, मेटल के सिक्के बनाए जाते थे। यू कैन सी द पिक्चर ऑफ दिस कॉइन, देन द पॉट एंड देर आर सम स्टैचूज, ओके, स्कल्पचर यू कैन से। सो इसकी खोज, those who study these objects are called archaeologists. इसकी जो स्टडी करते हैं वो उनको आर्कियोलॉजिस्ट बोलते हैं। इन शॉर्ट वी विल सी, आर्कियोलॉजिस्ट ऑल्सो लुक फॉर बोन्स ऑफ एनिमल्स, बर्ड्स एंड फिश टू फाइंड आउट व्हाट पीपल एट इन दैट पास्ट। हियर यू कैन सी द सम आर्कियोलॉजिस्ट पिक्चर, व्हाट दे आर डूइंग, दे आर डिगिंग समथिंग and finding the some animals bones or animal structure you can see are there studying, okay, and they are finding what the people were eating at that period. Okay, I hope you understood this some points. If you have any query you can ask me or you can call me directly. Okay, so in the live lecture again I'm going to explain all the points in brief. I hope, I want all the students to be present for the live lecture and I'm expecting the students should respond me properly. Okay, bye, have a nice day.